11th Avenue, Goa City 2। दिल्ली का रात का जो सुबह 4 बजे का जो मौसम है, ज़बरदस्त कोहरा, ठंड, इसका एक अलग आनंद है। प्रकृति इतना आनंद देती है, ऐसी नेचर में ईश्वर है। ईश्वर कहीं दूर नहीं, हमारे साथ रहता है, हवा में, पानी में, सूरज में, चंद्रमा में। ये देखो कोहरा, जो आनंद है, जो फील है, इसका शब्दों में बयान करना मुश्किल है।